तो दोस्तों आज मैं इस पिरामिड क्यूब को क्यूब सॉल्वर ऐप से सॉल्व करने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं गाइस, इस क्यूब सॉल्वर ऐप ने पिरामिड क्यूब को सॉल्व कर दिया है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।